I invite Professor T.K. Das and Shri Vinay Patrali ji to please take their chair on this stage. Thank you, sir. I now request Professor P.S. Sundar, Head of Department of Sociology, Vice Dean of Faculty of Arts, to present a memento to Shri Vinay Patrali ji. Member of the organizing team of today's seminar, to present the today's CD to Shri Vinay Patrali ji. This CD contains the e-book and audiobook of minor names. I now invite Professor T.K. Das to take over. Very good morning to ladies and gentlemen, and a warm welcome to this plenary session. This session is entitled Personal Management. Personal management is very core to today's life, and it's very fundamental in nature. It's something like if you take a tiny stone, as small as you can imagine, and put it on a surface of a still water, what one observes is waves which gets generated. Howsoever tiny it is, the waves are bound to get generated. So whatever is the status of a personal individual in this society, be it in the form of a family, be it in the form of a sector where he or she is working, or an institution where he or she is devoting his or her time, or you as a student, or whatever, it is definitely going to matter. And you know, this is, to the best of my understanding, it's a continuous parameter. The change in your attitude, your emotions, you'll see a lot of things. I guess many of you have seen that book, Minor Hints. You'll see the type of feelings what we generate changes, but it changes continuously. It is this change which needs to be, in some sense, arrested, and in some sense also propagated in a well-balanced manner. I'm not a person of management, but I think this is very important. His Highness Sir Maharaja Sayaji Rao Gaikwad was a great visionary. I remember Professor Hilbert. He, in his opening remark of International Congress of Mathematicians in the 20th century, 1904, stated 20 research problems. International Congress of Mathematicians is the highest body of mathematicians. And he claimed that the next century will revolve around these 20 problems. Mathematics, research in mathematics, is guided and is guides many disciplines, of course, core scientific disciplines definitely. 2002 Beijing ICM conference, and it was assessed what Hilbert says was almost true. Maharaja had the vision that the leadership will matter a lot, and Madhav Rao, the Diwan, who actually trained him, I mean, the great visionary, and in the inaugural session, the commissioner actually, he also described the statue. I was not knowing to that fact, and it's a great, great tribute to such a intellectual person. So, I will not take much of a time, and invite Shri Vinay Patrali ji. Shri Vinay Patrali ji was born and brought up at Nagpur, Maharashtra. Since his childhood, he was, by nature, he was a devotee. He was a committed person. Having a very bright school career and being engineer, he obtained the basic degree of engineering in mechanical engineering.
He was having completely different perception of life and society. He was born, and he is actually to serve the society, and he is doing that very aptly. He decided to work for the society welfare under the umbrella of Rashtriya Swayam Sevak Sangh, RSS. He left the home to serve the nation and society in 1991 and became Pracharak of RSS. Since 2005, he had been working as Saman Pracharak with the territory of Nadiad to Umbergaon, consisting of 19 districts. During his period of change, he had formed and reformed, formed as well as reformed, so many NGOs, non-government organizations, to be engaged in different social activities. He consolidated so many trusts which were shattered then. His Seva Setu Trust, T-R-U-S-T, is working and contributing to uplift the society. He is recently devoting his valuable time as Prant Pracharak in Western Maharashtra. I have immense pleasure in welcoming Vinay Patraliji, and I am requesting him to take the stage and deliver his talk and thoughts to this august audience. Shri Vinay Patraliji. Good morning, everybody. It's 12 o'clock. We can say good afternoon. Say good afternoon. Come on. It's a matter of joy, in fact, that Yugantara has arranged a seminar on leadership, and so many youngsters are here participating in the seminar. In India, it is said that it's a country of young people, but then if we see political scenario, there are so many old people. They are not ready yet to leave the seat. They are still interested, and we have to cultivate a culture and nurture young leadership, and that is why on this scenario, on this background, this seminar is very important, and I welcome you all for participating wholeheartedly in this seminar. Now, the Gita, Bible of this seminar is the book Minor Hints. I hope all of you must have gone through the book, or majority of you. How many of you have read the book? Just raise your hands. Very few. It's okay. After the seminar, I hope you will read that book. But I have been asked to deliver a lecture on personal management part of the book. T. Madhav Rao, he has guided Sayajirao Gayakwad, and some chapters have been located for me, selected for me, to address you about the personal management, how a king, an administrator, a leader should lead personal life. Some minor subtitles are there. We'll go through one by one. Personal conduct. Letter writing. A man who is there to lead or to administer has to go through letter writing. We know Gandhiji, Swami Vivekananda, they have written thousands of letters, and their very personality is expressed in those letters. I know Roosevelt, President of America, Roosevelt, he used to dictate his personal secretary a letter, and then he used to correct the words, correct some grammatical mistake and some full stop and something. Then the secretary would go and again type the letter and again present it before Roosevelt. But Roosevelt, again, he would do some corrections. And then after 3-4 trials, his PA got fed up. His steno got fed up. Sir, why don't you give me all corrections at a stretch so that I will clearly type it for you and present it before you. But Roosevelt said one important note for a leader. He said, if I do something by my own pen, as a president, I can't spare time to handwrite a letter to somebody, but then it has to be typed. But if I do some correction, some pain touch is there on the letter, it makes a personal touch, and I want that personal touch to be there on the letter. And so I do some correction so that the man who will read that letter will feel that Roosevelt has himself done something by his pen on the letter. So that is important. Appreciate openly. If I say something nice, I welcome you all to appreciate it openly. So small hints. How a paper is to be selected, if the letter is to be written by His Highness, what kind of paper should be selected, how the ink should be selected, how the letter should be written, whom it should be addressed. Now any Tom, Dick, Harry should not get a right
that he should receive a letter from His Highness. But then, if Sayaji Rao writes a letter, it should be an asset for him. So small instructions, all minor hints for him. Anyway, somebody comes to see Sayaji Rao. Sayaji Rao Gaikwad should know every detail about the person. Morarji Desai, we know Morarji Desai was Prime Minister of India. Once Dean of Medical College of Delhi, he arranged an appointment with Morarji Desai to increase the seats of medical college from 60 to 120. Now, Morarji is a Prime Minister. He had very less time, so he spared just 2 minutes for this man. Dean of Medical College of Delhi, Morarji spared just 2 minutes for him. But before to meet this dean, Morarji had gone through all details of the medical college. And when the dean entered and put a proposal for doubling the seats for medical college, Morarji said, "I have studied 5 years record of your college, and about 80% of students who have passed their MBBS from your college have gone abroad. In fact, we all know that society spent a lot of money to construct a doctor. His father pays very less fee. In fact, it's not even 10% of the total expenditure incurred in making a doctor. Then what are the points or lessons you have added in your syllabus to compel him, to inspire him to remain in this country and serve poor people of the country?" He said, "Sorry, sir, we have pharmacology department, we have all other departments, we have operation training, we have surgery training, we have medicine training, but we don't have any training on this issue to inspire a new doctor to serve the people of his own country." Morarji said, "Then it's okay, it's over, I can't increase the number of seats for you." But only two minutes Morarji spared for this dean, but before that 2 minutes, he had studied everything about the institute, about the man, about his demand. So if you want, you, all of you, I'm addressing all of you, not Sayaji Rao, if you want to lead a society, maybe religious leader, maybe leader of a caste, maybe leader of GS of this university, maybe from any other position, if you want to lead, you should make a note. A person you are going to see, you are going to meet, you are going to discuss, you must study the person. That's how Madhav Rao specifically addressed, given hints to Sayaji Rao. We'll go one by one. Second is anger. Second point, 13 points I have chalked out for you. First point was about letter writing and some personal visits. Second point is about anger. Now, anger is a very common disease. You know, whenever we come across on crossroads, traffic jam, we can see the explosion of anger. People get angry very easily. They can be provoked very easily. Especially young students can be provoked very easily. But the man who has to lead the people, he should have strong shoulders and a cool head. Because anger and danger, there is only one word difference. Anger and danger. Only D if you add, it is a danger. Avoid anger altogether. Anger is a temporary madness. Refrain any reaction while having excited state of mind. If you come to Surat, people are there, why gali de denge, faraks. So anger is to be managed. How do you manage? Shahabuddin Rathod, ek Gujarati mein, bahut achhe haasya lekhak hai. Unhone kaha ki wo Seth ji ko gussa aa gaya, to apni patni ko daant diya. लोग शादी इसी के लिए करते हैं कि किसी पर गुस्सा उतारे, तो उस पर उतार दिया. अब उसके ऊपर टाकी फुल हो गई, तो उसने फिर घर के नौकर पर गुस्सा उतार दिया. अब नौकर की टाकी फुल हो गई, तो उसने भैंस छोड़ी और उसको एक जोर से डंडा मारा, तो भैंस बाहर दौड़ के निकली, तो सामने सेठ जी आ रहे थे, तो उन्हीं को उड़ा दिया. तो शहाबुद्दीन राठौर ये कहते हैं कि आपका गुस्सा इधर उधर घूम करके फिर से वापस आपकी तरफ ही वापस उल्टा आता है. इसलिए उस अस्त्र को छोड़े ही मत, उसको बना के रखिए. अगर भगवान बुद्ध ने कहा कि दूसरों की गलतियों के लिए आप अपनी गलतियों के लिए आप अगर गुस्सा होते हो, तो आपको कोई अधिकार नहीं, गलती तो आपने की है. और दूसरों की गलतियों के लिए गुस्सा होते हो, तो दूसरों की गलतियों की सजा अपने आप को दे रहे हो. So you have to manage yourself, your anger, your emotions,
your feelings. The one who can control his feelings can only be a good leader. Rajendra Prasad ki behan ka swargvas ho gaya 24 January ko. और 26 जनवरी को देश का राष्ट्रपति तीनों दलों का प्रमुख तीनों दलों की सलामी स्वीकार करता है गणतंत्र दिवस पर. अब अरे पूरे देश को पता चल गया कि देश का राष्ट्रपति स्वयं दुख में है, शोक में है, तो पूरे देश पर उसकी उदासी और काली छाया आ जाएगी. राजेंद्र प्रसाद ने डॉक्टर को फोन किया कि मेरे बहन की लाश को शवागार में बंद कर दिया जाए. आप और मैं, इसके सिवा किसी तीसरे व्यक्ति को यह पता न चले कि प्रेसिडेंट की बहन का मृत्यु, उसकी मृत्यु हो गई है. और यह हुआ, इतिहास है. दो दिन तक उसकी लाश उसमें रही. हंसते हुए चेहरे से, बड़े आनंद के साथ, अपने दुख को गले के अंदर दबा करके राजेंद्र प्रसाद ने पूरा वो कार्यक्रम उसमें सहभाग किया. क्योंकि दुख मेरा व्यक्तिगत दुख है, देश को उसके लिए भुगतना नहीं चाहिए. और 27 जनवरी को सुबह अपने बहन का सारा अंतिम संस्कार किया. इफ यू वांट टू लीड द सोसाइटी, यू शुड हैव कंट्रोल, टोटल कंट्रोल ऑन योर इमोशंस. बट दैट्स नॉट एन इजी टास्क. यू हैव टू कल्टीवेट इट, यू हैव टू कल्टीवेट योर माइंड, यू हैव टू कल्टीवेट एंड डिसिप्लिन योर इमोशंस. दैट्स अ पार्ट ऑफ इट. सो दैट इज अबाउट एंगर. देन नेक्स्ट इज ओपिनियन. Maharaja may not know everything about every aspect and every subject. He should get an expert's advice. So he'll call meetings. But while in a meeting, he should not express his own opinion before to the expression of anybody else in the meeting participating. If the Maharaja desires to invite any person's opinion, refrain from expressing his opinion at the outset. Kuch logon ko aadat rehti hai. मीटिंग बुलाते हैं और धड़ाधड़ अपने को क्या लगता है कहना शुरू कर देते हैं. सच ए पर्सन कैनॉट लीड ए टीम, बिकॉज व्हेन यू इनवाइट वेरियस सजेशंस, यू इन्वॉल्व देम एक्चुअली इन द वर्क. एंड दोज हु पार्टिसिपेट इन थिंकिंग प्रोसेस शैल ओनली पार्टिसिपेट इन एक्चुअली रियलाइजिंग द डिसीजन टेकन इन द मीटिंग. एंड दैट इज द गोल्डन रूल. सो यू हैव टू इन्वाइट द इन्विटेशन, इन्फॉर्मेशन, सजेशन, and then listen to it patiently, carefully, empathically, and then make a decision. Gujarat mein kathiyawadi jokes chalte hain. Wo Gujarati mein bataunga to kuch logon ko nahi dhyan mein aayega na. Ha, ek aa thaili ma shu che tu mane olki banao to ardha tomato thara. Ye pehlo aao babu chak. एम के हाँ थोड़ी कोई हिंट तो आप, तो मैंने हिंट तो आप. इस थैली में क्या है पहचान लिया तो आधे टमाटर तुम्हारे. अरे भैया तुमने बता ही दिया. तो लीडर शुड नॉट बी लाइक दिस. लीडर शुड बी वेरी पेशेंट. यू शुड इनवाइट एंड वेलकम वेरियस सजेशंस. मे बी ही इज नॉट एग्रींग विद दोज सजेशंस, बट ऑन हिज फेस यू शुड नॉट एक्सप्रेस. इफ यू वॉन्ट टू लीड, जस्ट लिसन इट केयरफुली, पेशेंटली, थिंक ओवर इट. डिसीजन इज अल्टीमेटली यूअर्स ओन डिसीजन, बट इट शुड बी एस्टैब्लिश्ड इन सच अ वे दैट इट हैज बीन टेकन बाय एवरीबडी सिटिंग इन द टीम, एवरीबडी सिटिंग इन द मीटिंग. इट्स देयर ओन डिसीजन. इट इज द डिसीजन ऑफ अ टीम. मे बी इट्स योर ओन डिसीजन. इट्स द डिसीजन ऑफ द लीडर. इट हैज ऑलरेडी बीन टेकन बिफोर द वेरी स्टार्टिंग ऑफ द मीटिंग. But then you will have to pose it such a way that it has been taken after discussion and suggestion and after thorough thinking of all aspects of the subject. So that's an art, and that was taught to Sayajirao by Madhavrao. But then there should be firmness. If anything you have convicted, you should stand firmly on it. And that is what is required by a leader. Firmness is a virtue. Genuine firmness is the result of careful study of facts. Get advice from counselors. To get advice, and then you should stand firmly what you feel is very perfect. Kiran Bedi, Bharat ki pehli lady police inspector. Gantantra Divas par Kiran Bedi ne parade lead karna. 15 kilometer ki parade. हाथ में खुली तलवार लेकर के लीड करना.
किरण बेदी का नाम पहले आया, फिर बाद में बदल गया, दूसरे किसी का नाम आया. किरण बेदी वेंट एंड टॉक्ड टू हर सुपीरियर्स. शी सेड, सर, आई डोंट हैव एनीथिंग पर्सनली अगेंस्ट माय मेल कंपेनियन हु हैज बीन अपॉइंटेड टू लीड द परेड, बट आई वांट टू नो व्हाई माय नेम हैज बीन चेंज्ड, व्हाई आई एम नॉट अलाउड टू लीड द परेड. हर सुपीरियर सेड, सिस्टर, it's not possible for a woman to lead the parade with a sword in hand, left right tightly, route march, quick march up to 15 kilometers, it's impossible. Kiran said, why it's impossible, how it's impossible, and who is there to decide it's impossible? It's possible, it's everything is possible, and it is always possible. The name of the book of Kiran Bedi is It's Always Possible. She started practicing from the very next day. How many kilometers are required to be there on the quick march, on route march? 15 kilometers. She started walking 20 kilometers daily with a sword in hand, without any looseness. And then she demonstrated it before her superiors, and she only was appointed to lead the parade. When Prime Minister Indira Gandhi, she saw a young lady police inspector is leading the parade, Indira Gandhi was very much impressed. She invited Kiran Bedi for breakfast the next day. 24 साल के police inspector प्राइम मिनिस्टर के साथ दूसरे दिन ब्रेकफास्ट पर गपशप हो गई, बातचीत हो गई. उसके बाद किरण बेदी की अपॉइंटमेंट हुई ट्रैफिक कंट्रोल, ट्रैफिक डिसिप्लिन के लिए. किरण बेदी ने देखा दिल्ली में यहां वहां ट्रैफिक जाम, रूल सब तोड़ रहे हैं और सब रेंगते चले जा रहे हैं, बहुत सारा फ्यूल लॉस. अदर डे आई सॉ टीवी, 2 lakh liters पर डे इज लॉस्ट इन ट्रैफिक जाम इन दिल्ली. ओनली दिल्ली सिटी इज लूजिंग 2 lakh liters ऑफ पेट्रोल एवरी डे. किरण बेदी ने क्या किया कि एक कॉन्ट्रैक्ट देकर के क्रेन वाले को पकड़ा, फटाफट जो गलत पार्क के व्हीकल्स उठाना शुरू कर दिया. एक ऑटो रिक्शा वाले ने कहा, शी इज नॉट किरण बेदी, शी इज क्रेन बेदी. और एक दिन किरण बेदी के पुलिस इंस्पेक्टर ने फोन किया, मैडम, देर इज अ लॉन्गली पार्कड कार ऑफ प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी एट कैनॉट प्लेस, व्हाट शुड आई डू? किरण बेदी ने कहा, व्हाट शुड आई डू, देर शुड नॉट बी एनी डाउट, जस्ट पिक अप द कार, आई एम देयर स्टैंडिंग बिहाइंड यू, इट्स कार ऑफ प्राइम मिनिस्टर. प्राइम मिनिस्टर तो घर में बैठी थी, ड्राइवर ने रॉन्ग पार्क किया था, किसी काम के लिए गया होगा, गैरेज में रिपेयरिंग के लिए गई होगी, प्राइम मिनिस्टर की कार है. किरण बेदी सेड, पिक अप द कार. इंदिरा गांधी, ब्रेकफास्ट कराया क्या मुझे? ठीक है, उसी की गाड़ी उठाओ. प्राइम मिनिस्टर शुड बी मोर रिस्पॉन्सिबल पर्सन. इफ हर कार इज रॉन्गली पार्क, इट इज अगेंस्ट द रूल, पिक अप द कार. प्राइम मिनिस्टर की कार उठाई. यह फर्मनेस चाहिए लीडर की. आप में से कल जाकर के कोई ट्रैफिक इंस्पेक्टर बनेगा, किसी की गाड़ी मोटरसाइकिल रोकेगा और वो किसी बड़े टोपी वाले का लड़का अपना आयकर दिखाएगा, आपको क्या करोगे आप लोग? दिस ट्रेनिंग इज नेसेसरी, दिस सेमिनार इज फॉर दैट, टू मेक योर लेग्स स्ट्रांग, टू स्टैंड ऑन योर प्रिंसिपल्स, एंड यू शुड हैव दैट स्ट्रेंथ, फर्मनेस. अपने निर्णय पर पक्के हैं क्योंकि निर्णय के बारे में कन्विक्शन है. अफजल खान जब आया तो सोच के आया था कि शिवाजी को मैदान में पकड़ेंगे, और शिवाजी महाराज ने सोच के रखा था कि इस वार ऑफ नर्व्स एंड लेट अस वेट टू ब्रेक डाउन हिज पेशेंस, उसके पेशेंस को रोकना है. उसने बहुत प्रयास किए, छोटा सा स्वराज्य था, बाकी लोगों का प्रेशर नहीं आया होगा, ये महाराज क्या हो गया, वो मंदिर टूट रहे हैं, वो लोगों को कन्वर्ट कर रहा है, वो गाय काट रहा है, वो क्या, आप लोग, आप तो बैठे, आप बड़े हिंदू भी स्वराज्य के संस्थापक, आप बैठे? महाराज ने कहा, नहीं अभी नहीं, बस ठीक है, नहीं अभी नहीं, स्टैंड फर्म ऑन व्हाट इज कन्विक्टेड एंड देन मेक योर प्लान एंड यू शुड बी विक्टोरियस, इट शुड हिट द टारगेट. ये करना पड़ेगा लीडर को, ये माधवराव ने बताया. और उसके बाद वेरी नेक्स्ट थिंग इज कॉम्प्रोमाइजिंग स्पिरिट. नाउ सरफेशियली इट लुक्स कॉन्ट्रास्टिंग, फर्मनेस, कॉम्प्रोमाइजिंग स्पिरिट. अपने पत्नी को कहा, तू मेरे लिए स्नान का गर्म पानी कर दो, नहीं तो क्या, नहीं तो ठंडे पानी से ही नहा लूंगा. अरे बोले, ये क्या है, एक ही सांस में दोनों चीजें चिल्लाते क्यों हो, फिर चुपचाप नहा लो ठंडे पानी से. तो ऐसा नहीं है, फर्मनेस इज ऑल्सो वर्च्यू, कॉम्प्रोमाइजिंग स्पिरिट इज ऑल्सो वर्च्यू. वेन यू हैव योर आईज फिक्स्ड ऑन द गोल, compromising is also a virtue, it's also necessary. Breaking down yourself is not what is expected. Mar jana avashyak nahi hai, vijay par nazar rakho, zarur padi to bhag gaya, koi galat nahi hai. Compromise jahan bhi avashyak hai, lachilapan,
ये बहुत जरूरी है. लेकिन यू विल हैव टू कल्टीवेट योर हैबिट ऑब्जर्वेशन टू डिसाइड वेयर टू कॉम्प्रोमाइज, हाउ टू कॉम्प्रोमाइज, टू व्हाट एक्सटेंट, विथ हुम, दैट हैज टू बी डिसाइडेड इन डिटेल्स. बट देन रिजिड पीपल दे गेट ब्रेक डाउन एंड फ्लेक्सिबल पीपल दे कैन फाइंड देयर वे फ्रॉम द क्राउड. एक बहुत सुंदर मुझे उदाहरण पता है. आई एम फ्रॉम स्कूल ऑफ थॉट्स ऑफ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ. उसके संस्थापक डॉक्टर हेडगेवार. और संघ की स्थापना इसलिए हुई कि हिंदू समाज में जो अलग अलग ज्ञाति व्यवस्था है, ऊंच नीच के भेदभाव है, छूत अछूत का कैंसर पूरे समाज को लगा है, इसको दूर करना है. तो तय ऐसे हुआ कि आरएसएस में हिंदू शैल ओनली बी द आइडेंटिटी ऑफ एवरीबडी. नो कास्ट, नो लैंग्वेज, नो सेक्ट, नो कम्युनिटी, नो स्टेट, वी आर ऑल हिंदूज, दैट शैल ओनली बी द आइडेंटिटी डिक्लेयर्ड. पर एक बच्चराज व्यास करके ब्राह्मण समाज का आदमी ये शिविर में आया, आरएसएस के शिविर में आया. वैसे मैं शिविर में आई अप्रिशिएट, आई वॉन्ट टू पार्टिसिपेट, आई वॉन्ट टू बी मेंबर, बट वन कंडीशन इज देयर. वॉट इज द कंडीशन? आई शैल कुक माई फूड सेपरेटली बिकॉज आई कॉन्ट टेक फूड फ्रॉम द कॉमन किचन. अब वो उस समय जो यंग लीडर्स थे, उस समय आरएसएस के तृतीय सरसंघ चालक बाड़ा साहेब देवरस, ही वॉज यंग, और उनकी टीम, उनके दोस्त, दे नेवर कॉम्प्रोमाइज. नहीं, कोई सवाल ही नहीं पैदा होता. एक ब्राह्मण आदमी आरएसएस के शिविर में आकर के अपना खाना अलग पकाएगा? वी कांट इमेजिन, विल नेवर अलाउ यू. लेकिन डॉक्टर हेडगेवार जी के पास जब मामला पहुंचा, उन्होंने निर्णय किया कि ठीक है, आप अपना खाना अलग पकाइए, लेकिन शिविर में रहिए. ऑल यंग लीडर्स गॉट परटर्ब्ड. हाउ द ओ फाउंडर ऑफ आरएसएस इज टेकिंग सच ए डिसीजन, ही इज अलाउंग समबडी इन द आरएसएस कैंप हु विल कुक हिज फूड सेपरेटली फॉर हिज ओन कॉज, एंड ही विल नॉट हैव हिज लंच इन कॉमन डाइनिंग हॉल. पर डॉक्टर हेडगेवार जी ने डिसीजन लिया कि नहीं, ठीक है, अलाउ हिम. एक दिन उन्होंने अपना खाना बनाया, देखा कि सब लोग हॉल में बैठ रहे, बाकी सब लोग वहीं भोजन मंत्र हो रहा है, सबका खाना हो रहा है, अकेला उन्होंने खाया, हाथ बात धोए, बर्तन धोए. दूसरे दिन भी वही मामला. दिन भर तो सबके साथ खेलना, गपशप करना, चर्चा करना, गीत गाना, दोस्ती करना, लेकिन खाने के समय अपना खाना अलग. दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, बच्चराज व्यास को लगा कि मैं ठीक नहीं कर रहा हूं, मैं बिल्कुल गलत कर रहा हूं, ये मैंने करना चाहिए क्या? ये अच्छा लगता है क्या? क्या ब्राह्मणत्व इसी में है कि अलग खाना बना के खाए? ब्राह्मण तो गुण से होता है, और यह कौन सा गुण मैं दिखा रहा हूं? तो डॉक्टर जी को कहा कि डॉक्टर जी मुझे क्षमा करिए और मैं सबके साथ भोजन करने के लिए तैयार हूं. आगे जाकर के बच्चराज जी व्यास आरएसएस के होल टाइम प्रचारक बने, बहुत काम किया, पूरी जवानी घींच दी इस काम में. लेकिन वो डॉक्टर जी की सूझबूझ, वो लीडरशिप, वेयर टू कॉम्प्रोमाइज, टू व्हाट एक्सटेंट, फॉर हुम, आदमी वजूद वाला है कि नहीं कि जिसके लिए थोड़ा नियम ढीला कर दिया जाए, फालतू आदमी के लिए नहीं. लेकिन देखा, परखा और योग्य समय निर्णय किया, तो एक आदमी को बराबर जीत लिया, उसके मन को जीत लिया, उसको अपने साथ जोड़ दिया. तो कॉम्प्रोमाइज ऑल्सो इज अ वेरी गुड वर्च्यू एंड यू शुड कल्टिवेट इट. इट्स नॉट अ डिवाइन गिफ्ट, इट्स नॉट बॉन्टी ऑफ गॉड, इट्स ऑल ह्यूमन एक्वायर्ड क्वालिटीज. यू कैन ऑल एक्वायर दोज क्वालिटीज. सो द ट्रेनिंग इज देयर ओनली फॉर, इट इज अ साइंस, इट कैन बी कल्टिवेटेड, इट कैन बी डेवलप्ड, यू हैव ऑल टू डेवलप इट, दैट्स व्हाई इट इज देयर. Then advice from others. I may not be knowing everything, every aspect. As the point was there before to this, opinion from others, advice from others. The place where I find myself in difficulty, I'll ask others. And out of their own experience, I'll get ready-made advice from those people, which I need very much. Because out of their own experience, they have suffered for it. They have taken pains, and now it is the result. It is like a butter, it is ready made for me and available for me, and I can get it from him, I should get it from him. Ek bahut mazedar kahani batate hain, kahani sabko, first part sabko pata hai, lekin fir bhi main pehle first part bataunga fir second part bataunga. Ek Karim naam ka ek aadmi topiya bechta tha. Ek gaon se dusre gaon gaya, dopahar ho gayi, khana khaya, ped ke niche so gaya. Uth kar ke dekhta hai to sari topiya bandar ped par leke chale gaye the. करीम उठा, फिर उसने देखा कि सारी टोपी उतर बंदर के पास, तो उसने एक पत्थर उठाया तो बंदरों ने भी फल उठाए, उसने एक डंडा उठाया तो बंदरों ने डालियां उठाई. तो उसके दिमाग में एक विचार चमका, उसने अपनी टोपी निकाल के नीचे फट से पटक दी, बंदरों ने भी अपनी टोपी निकाल के फट से नीचे पटक दी. करीम ने सारी टोपियां इकट्ठा की और चल दिया अपने गांव.
ये सबको पता नहीं कथा। अब करीम के लड़के का लड़का 25 साल के बाद उसी रास्ते से जा रहा है, दोपहर में खाना खाके सो गया, उठ करके देखता है तो सारी टोपियां बंदर ऊपर लेके चले गए। उसको बड़ा आसान था, उसने अपनी टोपी उठाई नीचे पटक दी, एक छोटा सा बंदर नीचे आया वो भी टोपी लेके ऊपर चला गया। तो बंदर के लिए ताली बजा रहे ना। तो पोते ने कहा कि मेरे दादा ने तो मुझे कहा था कि तुम टोपी पटक दोगे तो भाग्य सारे बंदर टोपी पटक देंगे। तो उस बंदर के पिल्ले ने कहा मेरे भी दादा ने मुझे बताया था कि वो आदमी टोपी पट गया लेकिन तुम मत पटकना, वो पटकी हुई टोपी भी ऊपर लेके आ जाना। तो लर्निंग फ्रॉम द एक्सपीरियंस ऑफ अदर्स, लीडर शुड कल्टिवेट सच अ हैबिट। मैं ठेस खाकर के ही सीखूंगा कोई जरूरी नहीं है, दूसरों ने ठेस खा ली है मुझे तैयार ज्ञान मिल रहा है, मैं उनसे पूछता हूं चर्चा करता हूं। अलग अलग प्रकार के लोग हैं, यूनिवर्सिटी में कितनी सारी फैकल्टीज है। ठीक है, मैं साइंस पढ़ रहा हूं, मैं कॉमर्स पढ़ रहा हूं, लेकिन मैं बायोटेक्नोलॉजी वाले के पास बैठता हूं क्या कभी? मैं कभी चार्टर्ड अकाउंटेंट वाले के पास बैठता हूं क्या? मैं कभी इंटरनेट बैंकिंग की पूछताछ करता हूं क्या? तो ये सारा ज्ञान अर्जित करना, इसलिए जिनके पास ज्ञान है उनके पास प्रेम से बैठना। गीता में कहा है तद्विद्धि प्रणिपाते न परिप्रश्ने न सेवया उपदीक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिना तत्वदर्शिना। उनके पास बैठना प्रेम से, आदर के साथ नमस्कार करना और पूछना, सेवा करना पूछना, तो वो फिर अपने को ज्ञान देंगे बताएंगे। फिर वर्क, काम करना है लीडर को, तो लीडर जो है वो आर्किटेक्ट है, वो खुद किसी कड़िया की तरह वो ईंट लेकर के और मसाला लेकर के दीवार चुनने लग जाए तो वो काम नहीं कर पाएगा। ही हैज टू डिजाइन द होल सोसाइटी, ही हैज टू डिजाइन द होल सिटी, ही हैज टू डिजाइन द होल कंट्री। एंड इफ ही स्टार्ट्स डूइंग अ स्मॉल जॉब ही कांट जस्टिफाई इट, ही कांट जस्टिफाई हिज रोल। सो वर्क शुड नॉट ओवरबर्डन हिमसेल्फ, लीडर शुड नॉट ओवरबर्डन हिमसेल्फ, ही शुड स्पेयर टाइम फॉर हिज रिक्रिएशन, फॉर हिज एक्सरसाइजेस, फॉर हिज एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, फॉर हिज रीडिंग, फॉर हिज फ्रेंड्स, फॉर हिज रिलेटिव्स। So he should not overburden himself. Spare time for health, recreation, study, family, social duties and pleasure. Management is an art of getting work done through others. That is the punch line. Management is an art of getting work done through others. Mark Twain ka naam suna hai aap sab logon ne? Suna hai na? Haan to boliye, suna hai na? Mark Twain jab chota ladka tha to apne diwal ko chune ka rang de raha tha. और छोटे बच्चों को ऐसे काम बहुत मजा आता है। उसका दोस्त सफरचंद खा रहा था लेकिन उसको लगा अरे बड़ा मजा आता होगा, अरे मार्क ये चूने से दीवार को रंगने में बड़ा मजा आता होगा ना। मार्क ट्वेन ने कहा अरे मजा, अरे बड़ा आई एम एंजॉयिंग लाइक एनीथिंग, अरे कितना बढ़िया चूना लगा रहा हो, अरे बहुत आनंद आ रहा है, अरे मुझे देना लगाने के लिए। तुझे तुझे नहीं, तेरे से नहीं होगा। अब ये तेरे से नहीं होगा बोलने से क्या है, अहंकार जागृत होता है। नहीं नहीं थोड़ा ना, थोड़ा मुझे दे, थोड़ा बस दो चार तुझे दू, हाँ दे देना मुझे थोड़ा। ऐसे नहीं, तेरा सफरचंद तू मुझे देना तो मैं तुझे दीवार रंगने के लिए दूंगा। तो मार्क में नीचे आया, सफरचंद खाने लग गया, उसका दोस्त दीवार रंगने लग गया। तो मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग वर्क डन थ्रू अदर्स। उसका जोक वाला भाग रहने दीजिए, आप लोगों को काम सौंप सकते हैं क्या कि सब कुछ आप ही करते हैं? तो ऐसे नहीं, काम सौंपना, ऑब्जर्व करना, प्रोत्साहित करना, गलती होती है तो गलती से उसको बचाना, ये करना चाहिए, ये करने की कला सीखनी चाहिए, ये इसमें कहा गया है। और एक चीज है जजमेंट। दो व्यक्तियों में फर्क कहां आता है? बाकी समान है, पढ़ाई समान है, आर्थिक स्थिति समान है, दो लीडर्स है। द वन हु कैन जज अ सिचुएशन बेटर इज अ बेटर लीडर। ही लीड्स द क्राउड, ही लीड्स द मॉब, ही लीड्स द टीम। द मैन हु कैन जज वेल इज अ बेटर लीडर। यह कर सकता है क्या? सिचुएशन को समझ सकता है क्या? डिसीजन मेकिंग कर सकता है क्या? यह जजमेंट है, यह आना चाहिए लीडर को, यह आना चाहिए। तेनाली रमन, रेलवे स्टेशन पर जाओगे ना तेनाली रमन की पुस्तक मिलेगी। एक बार झगड़ा आ गया तेनाली रमन के पास कि मगन भाई ने छगन भाई के पास से कुआ खरीदा। ठीक है, सुनिए बराबर। मगन भाई ने छगन भाई के पास से कुआ खरीदा, पैसे दे दिए,
कुछ दिन के बाद छगन भाई ने कंप्लेंट की कि मगन भाई ने कुआं खरीदा है, कुएं में का पानी तो मेरा ही है, वो पानी उसको उपयोग करने का अधिकार नहीं है। अब झमेला खड़ा हो गया और झगड़ा हो गया और तेनाली रमन के पास बात आ गई कि चलो फैसला करो, इसकी बात सही है कि कुआं खरीदा है, कुआं बेचा है, पानी नहीं बेचा, पानी मेरा है, पानी का उपयोग नहीं कर सकता। अब तेनाली रमन के पास केस आ गई। तेनाली रमन बड़ा होशियार था, उसने क्या जजमेंट दिया, उसने कहा कुआ मगन भाई का है, उसने खरीद लिया है, पानी आपका है, आपका पानी आपने उसके कुएं में क्यों रखा है, उसका भाड़ा उसको दे दीजिए, नहीं तो दो दिन के अंदर आपका पानी लेके चले जाइए। फिर छगन भाई की बुद्धि ठिकाने आ गई, नहीं नहीं नहीं, कुआ उसका, पानी भी उसका, फाइन वगैरह भरने की आवश्यकता नहीं। यह क्या हो गया जजमेंट? ऑनेस्टली बताइए कि आप लोगों में से कितने लोगों के दिमाग में यह जजमेंट आया था? नहीं आया ना। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन यू एंड मी एंड तेनाली रमन। दैट्स व्हाई हिज स्टोरीज आर स्टिल इन द बुक्स, आवर स्टोरीज आर नोवेयर। दैट इज द डिफरेंस, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन ए कॉमन मैन एंड ए लीडर। वी शुड बी एबल टू जज अ सिचुएशन वेरी शार्पली, वेरी इमीडिएटली, वेरी परफेक्टली, एंड द मैन हु कैन जज इट इज अ बेटर लीडर। सो दैट इज देयर। इट इज नॉट इंटिट्यू क्वालिटी, इट्स नॉट गॉड गिफ्ट अगेन, it's not just like it sparks somewhere in the brain, it's not like that, you will have to cultivate it, it should be patiently and constantly cultivated. Capacity of judgment makes the greatest difference between one and another. That is the punchline. The next is means of success. For everybody it is, even for student, for a merchant, for a soldier, for a politician, for an industrialist, means of success, common golden rules applied to everybody. First is clear conception of the end. From very beginning you should have clear idea what you are going to achieve at the end of the session, at the end of the venture, before beginning. आप लोग कहीं जाने के लिए निकलते हो तो बस अड्डे पर जाके तय नहीं करते कि मुझे किस गांव जाना है, घर से ही तय करना पड़ता है, फिर बाकी देखोगे वहां जाकर के कि कौन सी बसें क्या है। चॉइस ऑफ मींस, बस से जाना, ट्रेन से जाना, पैदल जाना, दौड़ के जाएंगे, साइकिल ले जाओगे, स्कूटर लेना, कार, जो भी है, फर्स्ट यू शुड हैव क्लियर आइडिया ऑफ योर डेस्टिनेशन, क्लियर कंसेप्शन ऑफ द एंड, देन चॉइस ऑफ मींस, देन पॉसिबल डिफिकल्टीज। क्या होगा, शायद बरसात है, ट्रैफिक जाम हो जाएगा, रात को खाने का समय हो जाएगा, तो मेरे पास कुछ ना कुछ खाने का चाहिए, पानी का बोतल चाहिए, तो छोटी छोटी चीज भी पहले से सोच के रखने से ढंग से हो जाती है। वो कहते हैं एक बार एक आदमी गया रेलवे पटरी पे, सो गया, खाने का डब्बा भी था उसके साथ में। बोले क्यों, मरने के लिए आए हो तो फिर खाने का डब्बा क्यों? नहीं, बोले ट्रेन कभी कभी लेट हो जाती है, भूखा पेट क्यों मरे? तो क्या करना है, क्या होने वाला है, यू शुड बी एबल टू एंटिसिपेट व्हाट इज गोइंग टू बी देयर इन द फ्यूचर, और उसके लिए फिर अपनी तैयारी करना। फिर टाइम स्केल, मैंने पोस्ट ग्रेजुएट होना है, कब तक होना है देखेंगे, यूनिवर्सिटी अपनी है, 5 साल 10 साल, बबड़ा प्रेम हो गया, 8-10 साल रह लिए, क्या गलत है? टाइम स्पैन शुड बी देयर, फिक्स्ड टाइम लिमिट, 20-20 ओवर्स मैच। अब 5 डे वाला जमाना नहीं रहा, 1 डे मैच भी लोगों को पसंद नहीं है, 20-20 बस खेला, फटाफट 4-6 मारो पर पूरा हो गया। वो गावस्कर वेंगसरकर खेल रहे, वो जमाना गया, अभी फटाफट करना है तो ही चलेगा, तो वो आप में चाहिए। फिर अपनी जो टीम है, मेरे साथ काम करने वाले लोग, ट्रीटमेंट ऑफ हायर ऑफिसर्स, हम सब लोग मिलकर के काम करते हैं तो सबके साथ बड़े फैमिली रिलेशंस होने चाहिए, क्योंकि बर्तन तो टकराएंगे ही, इकट्ठा काम करेंगे तो कहीं ना कहीं तो टक्कर होगी। केयरफुली सिलेक्टेड फॉर देयर कैपेसिटी, किसी को भी ले लिया ऐसे नहीं है, सिलेक्ट करना, परख करना, बाद में उसको लेना। ट्रीट विथ कर्टसी एंड कंसिडरेशन, प्रेम से, बी टू हिज फॉल्ट्स अ लिटिल ब्लाइंड, ये देखिए गोल्डन रूल है, बिल्कुल लिख के रखिए, बी टू हिज फॉल्ट्स अ लिटिल ब्लाइंड, बी टू हिज वर्चूज वेरी काइंड, और फिर ये परमिट टू फ्रीली एक्सप्रेस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। क्या होता है कि मैं तो साहब हूं और बाकी सब लोगों ने तो काम करना है, फिर कोई कुछ कहता है तो मैं कहता हूं अरे क्या नॉनसेंस बात की, तो फिर वो थोड़ा मुरझा जाता है, बोलता है ठीक है साहब आप बड़े विद्वान हैं तो आप ही सारा कुछ कीजिए। तो टीम बनानी है तो सबको ये लगना चाहिए कि हम सब लोग मिलकर के काम कर रहे हैं।
क्योंकि कोऑर्डिनेशन का काम है, सब लोगों के काम अलग अलग है और फिर भी अच्छा काम करना है। ऑर्केस्ट्रा किसको कहेंगे? मैं अच्छा फ्लूट बजाता हूं, आप अच्छे कोंगो बोंगो बजाते हैं, वो अच्छा हारमोनियम बजाते हैं, वो अच्छा गिटार बजाता है, लेकिन सब लोग अपना अपना बजाना शुरू कर दे तो ऑर्केस्ट्रा नहीं होगा, म्यूजिक नहीं होगा, कैओस हो जाएगा। तो सबने एक दूसरे के साथ ट्यूनिंग करके बजाना चाहिए, ड्रामा होता है, एवरीबडी हैज टू प्ले हिज ओन रोल, बट दैट रोल शुड बी प्लेड इन ट्यून विद अदर्स, देन इट क्रिएट्स अ ड्रामा, अदरवाइज इट जस्ट टाइम पास। एक शिवाजी महाराज का नाटक था, शिवाजी महाराज एक देशद्रोही को सजा देते हैं। क्या समझता है तू अपने आप को? शिवाजी के राज में गद्दारी करके तू जी पाएगा? तेरे लिए तो मृत्यु दंड ही एकमात्र सजा है। और अपने तमंचा निकाल करके ठें, पीछे में एक सूतली बम फोड़ेगा, ढम, वो मर जाएगा, ओ मर गया, ऐसा सारा सीन। तो शिवाजी महाराज ने कहा, तू क्या समझा स्वराज्य के साथ गद्दारी करके तू बच पाएगा? तेरे लिए मृत्यु दंड, ऐसे करके दबाया, लेकिन वो फटाका ही नहीं फूटा पीछे में। अब शिवाजी का जो काम करने वाला था एक्टर, बड़ा अनुभवी था, वो पता है पीछे में कुछ गड़बड़ है, तेरे लिए मेरे तमंचे की एक गोली खराब करूं, तेरे लिए तो मेरी भवानी तलवारी काफी है, ऐसे तलवार निकाली तो फट से पीछे से फटाका फूट गया। कोऑर्डिनेशन चाहिए ना टीम में, हर एक अपने अपने ढंग से काम करेगा तो टीम नहीं चलेगी। तो लीडर को चाहिए कि सबकी सुने, ध्यान से सुने, सबको अपना अपना काम करने में आनंद आए ऐसा माहौल बना के रखे, और फिर सारी टीम जो काम करेगी एक मन से, ऐसे काम करेंगे कि सब लोग मिलकर के एक हृदय, एक ही आत्मा, एक ही प्राण, हम सब लोग एक है। शिवाजी महाराज पर संकट आया तो बाजी प्रभु देशपांडे कहते कि महाराज आप आगे निकल जाइए, मैं यहां छाती की ढाल बना के खड़ा रहता हूं, मेरे जीते जी एक भी शत्रु आ नहीं सकेगा आगे में। और शिवाजी महाराज कहते कि बाजी प्रभु जब शत्रु पीछे है तो मैं तुमको छोड़ करके चले जाऊं, यह संभव नहीं है, जो भी होना है दोनों का इकट्ठा यहीं पर हो जाने दीजिए। यह नेतृत्व है, और उसके कारण ऐसे आदमी खड़े हो गए कि जो अपने जान की बाजी लगा करके भी अपने नेता को आगे सुरक्षित पहुंचा सके। यह नेतृत्व जिनको करना है ना, वो आसान खेल नहीं है, लोहे के चरण चबाने का है, लेकिन आपको करना है क्योंकि देश को सिरमौर बनाना है। टक्कर झेलनी अमेरिका, इंग्लैंड, चाइना, जापान, सभी के साथ में, ऐसे युवा नेतृत्व करने वाले लोग हमको चाहिए। इसलिए सेमिनार का महत्व है। ट्रीटमेंट विद हाई ऑफिसर्स, चलो ठीक है, किसी की कोई बात पसंद न आई हमको, किसी की बात कोई पसंद आई, क्या कहा, से अनप्लीजेंट थिंग्स प्राइवेटली, सबके सामने अगर उसको कह दिया, उसकी गलती कह दी, तो गलती होगी भी तो भी उसको पसंद नहीं आएगी। ये एक छोटी सी चीज, आदमी का हर एक का अहंकार, हर एक का स्वाभिमान है, तो चला अंदर बुला लिया, कुछ अच्छी बातें पहले कही, एक उसका भाव बना दिया, मन के दरवाजे उसके खोल दिए, और फिर जो हमको कहना है वो हमने कह दिया, तो बड़े उदारता से स्वीकार करेगा, और यह भी कहेगा कि साहब आपने बड़ा सही कर दिया, नहीं तो मैं तो कड़ा गलत कर रहा था, आपने मरा, आई थैंक यू सर, ऐसा बोलेगा। लेकिन वही चीज अगर चार लोगों के बीच कह दी, तो फटक से मुंह पे कह दी, तो सटक से इंसल्ट कर दिया, तो बोलेगा जाओ साहब आप भी भाड़ में जाओ, शायद ये नहीं कह पाएगा क्योंकि आप तो बहुत बड़े हैं, लेकिन मन में गांठ बांध लेगा कि ठीक है ठीक है। एक बहुत अच्छा मैंने किस्सा सुना था, एक आदमी का कुत्ता बीमार हो गया, कि सब कहते हैं लोग सब लिखना बिना छोड़ के सुनने के लिए आ जाते हैं सब। कुत्ता बीमार हो गया तो डॉक्टर ने कहा कि इसको कॉड लिवर ऑयल पिलाओ। अब कॉड लिवर ऑयल कुत्ते को पिलाना बड़ा कठिन काम है, कैसे पिलाए? तो उसको पकड़ा ऐसे पट्टे से, और दोनों घुटनों के बीच में उसकी गर्दन दबाई, वो कै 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 कर रहा है, तो चमची में कॉड लिवर ऑयल लेकर उसके मुंह में ठूसा, तो पीने को ही तैयार नहीं, हाथ पैर झाड़ रहा है, तो पिलाना है डॉक्टर ने कहा तो पिलाओ। पिलाया, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, कुत्ता बहुत हाथ पैर झाड़ रहा है, बहुत छूटने की कोशिश कर रहा है। एक दिन तो कुत्ते ने ऐसा झटका लगाया कि बोतल नीचे गिर गई, कॉड लिवर ऑयल फर्श पे गिर गया। तो क्या हो गया, वो देखा तो कुत्ता आकर के कॉड लिवर ऑयल को चाट रहा है बड़े मजे के साथ। ये कैसे हो गया? कॉड लिवर ऑयल तो उसको अच्छा लगता है, फिर भागता क्यों था? जिस ढंग से आप पिलाते थे ना, वो उसको अच्छा नहीं लगता था। यानी उसके लिए उपयोगी चीज है ये उसको मालूम है, लेकिन जिस ढंग से आप उसको बता रहे हो
तो क्यों ढंग के पीछे, ढंग थोड़ा ठीक से ढंग का कर लेना, हम लोग उसको बताने की थोड़ी एक डिसिप्लिन ले लेना, बस एकांत में प्रेम से समझा करके तो 10 में से 8 लोग इससे समझ जाते हैं। अब जो लोग, जो आदमी ऐसा रहता है कि फायरिंग से उसको ध्यान में आता है, उसको फायरिंग ही देनी पड़ती है, वो बात छोड़ दीजिए, लेकिन जो हाई ऑफिसर्स है, जो अपने क्लोज है, जिनसे काम लेना है, जो साथी है अपने, उनके साथ व्यवहार करते समय यह ध्यान में रखना पड़ता। फिर गुड फेथ, जो राजा है, जो नेता है, उसके बारे में समाज में एक अच्छी धारणा होनी चाहिए और वो बनाए रखनी चाहिए। सुनिए, लीडर शुड फुलफिल प्रोमिसेस मेड टू इंडिविजुअल्स एंड कम्युनिटी। खैरात बांट दी, अरे आपको 2 रुपए किलो गेहूं दे देंगे, कर सकते हो क्या? तो ठीक है, गलत प्रॉमिस नहीं करने चाहिए। और आजकल के जमाने में हवा में तो ऐसे ही है, एक आदमी मर के गया स्वर्ग में, तो भगवान उसको स्वर्ग दिखा रहा है सब, तो एक घंट लगा था, बीच बीच में टन टन आवाज उसकी हो रही है, तो बंदे ने पूछा कि भगवान ये क्या है? तो बोले जब नीचे कोई पृथ्वी पर आदमी कोई झूठ बोलता है तो एक घंट बजती है, तो मुझे पता चलता है कि मैंने जिनको बना करके भेजा वो कैसे व्यवहार कर रहे हैं। 5-7 दिन हो गए, एक दिन सुबह उठ करके उसने देखा था टन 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 कंटिन्यूस बज रहा है। बोले भगवान क्या हो गया? बोले पृथ्वी पर चुनाव प्रचार शुरू हो गया। अब कितनी विरोधाभासी देखिए, लीडर जो चाहिए ऐसा ना हो इसलिए आप लोगों ने ताली बजाई ना। फुलफिल प्रोमिसेस मेड टू इंडिविजुअल्स एंड कम्युनिटी आज के लिए बहुत आवश्यक बात है। न्यूज़पेपर ओपिनियन ये बड़ा मायने रखता है, लेकिन लीडर शुड नॉट गेट डिस्टर्ब बाय स्टेटमेंट ऑफ एनी टॉम डिक एंड हैरी। कोई भी कुछ भी लिखता है, अरे क्या हो गया, क्या हो रहा है, ऐसा नहीं। देखिए कि जो आदमी लिखता है, इज ही ऑनेस्ट, इज ही जेन्युइन, इज द न्यूज़पेपर एजेंसी ऑनेस्ट, रिस्पॉन्सिबल टू द सोसाइटी, या कोई भी कुछ भी लिख दिया, नहीं। लेकिन अगर वो जिम्मेदार व्यक्ति है, जिम्मेदार एजेंसी है, सामाजिक दायित्व लेकर के कुछ कहते हैं, तो दैट्स ए गुड फीडबैक फॉर यू एज ए लीडर। यू शुड गो थ्रू द न्यूज थरोली, यू शुड गेट वॉट एवर इज नेसेसरी फॉर यू एंड इंपॉर्टेंट फॉर यू, क्योंकि प्रचार है ना बहुत बड़ी शक्ति है। आप पर आक्रमण करना है, मैं आपको घुसा मार दूं तो वह आक्रमण होगा, और मैं आपके लिए पेपर में गलत सलत लिख दूं कि आदमी तो पैसा खाता है, चरित्र का गया बीता है, तो भी आक्रमण होगा। लेकिन मैं आपको घूसा मारूं तो क्या होना, मुझे आपके पास आना पड़ेगा, ठीक है, यह भी संभावना कि आप भी मुझे उल्टा घूसा मार दें। लेकिन मैं पेपर में लिखता हूं तो क्या, घर बैठे लिख देता हूं, पेपर वाले छाप देते हैं, आप पर चिपक जाता है कीचड़ आकर के। मैं आपको आके मारूंगा, आजू बाजू में कुछ लोग रोकने की कोशिश करेंगे, मैं अपने घर पर लिखूंगा, कौन रोक सकता है? मैं आपको आके मारूंगा, आप गिर जाओगे तो आजू बाजू के लोगों की सहानुभूति आपको मिलेगी। लेकिन मैं अगर पेपर में लिखूंगा कि ये आदमी पैसा खाता है और चरित्र का गया बीता है, तो पढ़ने वाले लोग सोचेंगे, अच्छा हो सकता है, मैं पता नहीं, आदमी लगता तो अच्छा है लेकिन अंदर की बात पता नहीं थी, पेपर में आ गई, कुछ तो होगा, राई का पहाड़ राई तो होगी, तो ये हो सकता है। इसलिए मीडिया जो है ये बहुत बड़ी ताकत। मैंने चुटकुले बहुत सुनाए, और एक सुना देता हूं। एक सिंह जंगल में सोया था, एक बंदर को लगा, सोया तो है, एक तमाचा मार दो, देखेंगे क्या होता है। स्लैप द लाइन अक्रॉस हिज फेस, सड़क से मार दिया, तो सिंह उड़ गया, इज्जत का कचरा हो गया, ये बंदर ने तमाचा मार दिया, उसके पीछे दौड़ा, ये बंदर दौड़ रहा आगे आगे, सिंह पीछे पीछे पीछे। जंगल में एक आदमी आया था, पेपर पढ़ के, पेपर वैसे ही छोड़ के चला गया था। अब वो पीछे से आ रहा है शेर, तो वो गली में मुड़ करके वो बंदर वो पेपर लेके ऐसे बैठ गया क्यों दिखे नहीं, सिंह आया दिख नहीं रहा है कहां। वो बंदर को पूछा कि वो बंदर यहां से कोई देखा है भागते हुए जाते हुए? तो बंदर ने कहा, कौन सा, वो सिंह को थप्पड़ मार के आया वो? तो सिंह को लगा, रे पेपर में भी आगे लगता है, तो शर्मा कर वहां से चला गया। अब ये चुटकुला है एक और आपको लाइट करने के लिए, लेकिन इसमें वो मर्म है कि मीडिया से लोग कितना डरते हैं और लीडर कितना डरता है, इतना बड़ा शेर लगा रहे पेपर में आ गया, चलो छोड़ो झंझट छोड़ो, उसको बढ़ाओ नहीं और ज्यादा। तो न्यूज़पेपर ओपिनियन के बारे में, कौन लिखने वाला है,
कौन सी एजेंसी है इसकी, और अगर वो सीरियस है तो निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, अच्छे नेता का क्या लक्षण है, क्योंकि टीका करने वाला है, रखो उसको अपने घर में कुटिया बांध कर रखो, बिना साबुन पानी बिना निर्मल करे सहाय। कबीरदास जी ने कितनी बढ़िया बात कही है कि निंदक नियरे राखे, उसको कुटी बांध के दो अपने घर में, क्योंकि अपने दिल की जो काली मां है बिना साबुन के बिना पानी के वो स्वच्छ करके देगा। तो नेता ने ये देखना चाहिए। और एक बात है आखिरी वो करके फिर खाना खाने के लिए जाएंगे सब लोग, वो भी गौर से देखिए, लास्ट बट नॉट लीस्ट बहुत महत्व की है, डेली 3 to 4 hours शुड बी स्पेयर्ड फॉर प्राइवेट स्टडीज। मैं तो बन गया साहब, साला मैं तो साहब बन गया, अब क्या पढ़ना, अब किस बात का अध्ययन, अब तो सारे चमचों की फौज अपने लिए तैयार नहीं है। टी माधवराव जी ने कहा सयाजीराव एटलीस्ट 3 to 4 hours डेली यू शुड स्पेयर फॉर योर ओन स्टडीज, अध्ययन करने के लिए 3-4 घंटे अलग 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 विषय का ये आपको निकालने चाहिए, आपको जानकारी होनी चाहिए। किला बन रहा है कैसे बन रहा है, गांव में तालाब बांधना है, आजवा का सरोवर बांधना है कैसे बांधना है, इंजीनियरिंग क्या है, महल बनाना है, वास्तुशास्त्र क्या है, पशुपालन करना है, कौन सा पशु अच्छा है, आपको नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आप राजा है, आप नेतृत्व करने वाले हैं। आप ये नहीं कह सकते कि अरे मुझे कैसे मालूम, आई डोंट नो, ये आपके लिए नहीं है, यू शुड नो, यू ऑट टू नो, यू शुड लर्न, ये होना चाहिए। और फिर ये नेतृत्व है। और फिर नेतृत्व की एक कथा सबसे बड़ी मुझे सबसे भाई वो पांचजन्य की कथा है, वो बता करके फिर मैं अपनी बात पूरी करूंगा। वो कथा सबको मालूम है, जैसे मैं बंदर की बताई ना, वैसे पहला भाग सबको मालूम है, हंसने की नहीं है, सीरियसली सोचने की है। पहला हिस्सा ऐसा है कि वो पारदी ने जाल बिछाया था, कबूतरों ने देखा, उसमें दाने चुगने के लिए कबूतर सारे उतरे, जाल में फंस गए, और फंस गए तो फिर निकलना बाहर, तो छटपटाने लगे। फिर उनके नेता ने कहा कि अरे छटपटाओ नहीं, इकट्ठा लेकर के उड़ते हैं, सब उड़ के चले गए और जाल में से फिर छूट गए। ये कथा है, ये पहला हिस्सा है। ये कथा का बोध है कि संगठन में शक्ति है, सब लोग अगर मिलकर के काम करते हैं तो संकट से भी बाहर निकला जा सकता है, ऐसे इस कथा का मर्म है। लेकिन इस कथा के अंदर और एक छुपी हुई कथा है जो लीडरशिप को बताती है। चित्रग्रीव उसका नाम, जो कबूतरों का नायक है। जब कबूतरों का काफला उड़ करके जा रहा था तो कुछ तरुण कबूतरों ने देखा कि दाने दिख रहे हैं, भूख लग गई, चलो खाना खा लेते हैं। तो चित्रग्रीव ने कहा कि ये तो जंगल, कोई मनुष्य की वस्ती भी नहीं है, यहां अन्न कैसे आ गया, मुझे इसमें कोई छल कपट लगता है, आप लोग यहां मत जाइए। तो जो युवक थे जोश वाले थे, बोले साहब आप तो हमेशा हमारे उत्साह पर ठंडा पानी डालने का ही काम करते हैं, आपकी कब तक सुनना, हम जाएंगे अभी दाने चुगने के लिए लग जाएंगे। तो चित्रग्रीव को यह पता है अनुभव के आधार पर कि सारा समूह गलत कर रहा है, मैं समझता हूं, रोकने की कोशिश कर रहा हूं, मानते नहीं है। कोई और होता तो जाओ भाड़ में मरो, क्या है नसीब तुम्हारा। चित्रग्रीव ने ऐसा नहीं किया, चित्रग्रीव ने कहा कि अगर पूरा समूह गलती कर रहा है, संकट की ओर जा रहा है, तो मैं भागूंगा नहीं, मैं भी संकट में जाऊंगा। दैट इज द फर्स्ट क्वालिटी ऑफ द लीडर। फिर दाना चुगने लग गए, फिर किसी को उड़ने की इच्छा हुई, फिर पंख फड़फड़ाने लग गए, और फिर पैर फंस गए, और फिर सारा समूह क्योस में आ गया। वो पारदी बड़ा खुश हो गया, क्या आज पूरा काफला मिल गया। चित्रग्रीव ने कहा कि शांत, कोई बोलेगा नहीं, सबको यहां से निकलना है, सबने मेरी सूचनाओं को मान्य करना पड़ेगा। एक तो पहले फड़फड़ाना बंद कर दो, जब मैं गिनूंगा 1, 2 और 3, 3 बोलने के साथ इकट्ठा जाल लेकर के सबने ऊपर उड़ना है। फिर मैं कहूंगा बाई ओर तो बाई ओर जाएंगे, मैं कहूंगा दाहिनी ओर दाहिनी ओर जाएंगे, मैं कहूंगा उतरो तो उतरेंगे, मंजूर है। देखिए वो पास में आ रहा है, जल्दी से फैसला कीजिए। सबने कहा बिल्कुल मंजूर है। चित्रग्रीव ने कहा 1, पारदी पास में आ रहा था, 2, 3, घुर्र सारा जाल लेकर के सब उड़ गए। तो वो देख रहा है, पीछे पीछे भाग रहा है, उसको भरोसा था कि बहुत समय नहीं चलेगा, लेकिन सब लोगों के मन में था कि चित्रग्रीव पर अब भरोसा रखना चाहिए, पहले सलाह सही दी थी, हमने मानी नहीं, गलती हो गई, अब ये जो कहेगा वैसे। ये लीडर की दूसरी क्वालिटी है कि संकट में पड़े हुए समूह को संकट से बाहर निकालने की क्षमता और गुणवत्ता ये लीडर में होनी चाहिए। ये दूसरी क्वालिटी है। बड़ी बड़ी गहराई की बात विष्णु शर्मा कह के गए हैं, अगर हम लोग उसको ढंग से समझे ना तो बहुत विकास हो सकता है। फिर चित्रगिरी गया, जंगल पार किया, पहाड़ पार किए, और उस कोने में नीचे पूरा जाल लेकर के पूरा यह काफला उतरा।
उसमें उसका दोस्त, उसका नाम भी दिया हिरण्याक्ष, चूहा वो रहता था। चित्रग्रीव ने आवाज लगाई, अरे हिरण्याक्ष बाहर निकलो। हिरण्याक्ष निकला, अरे दोस्त तुम आ गए। लेकिन ये क्या, सब लोग फंसे हुए। अरे हिरण्याक्ष क्या बताए, जंगल में फंस गए, छूट करके जैसे तैसे आ गए, अब तुम्हारे पास आ गए हैं, कोई चिंता नहीं, छुड़ाओ सबको। हिरण्याक्ष ने कहा सबको छुड़ाओ, अरे कैसे संभव, मैं तो बूढ़ा हो गया हूं, किसी एक को छुड़ा सकता हूं, चलो तुमको छुड़ा देता हूं। ये आ गया सामने। चित्रग्रीव ने कहा नहीं, किसी एक को छुड़ा सकते हो तो हम में से सबसे जो तरुण है उसको छुड़ाओ, क्योंकि वो हमारी ज्ञाति का भविष्य है, और फिर तुम्हारे दांतों में ताकत रही तो मेरे मित्रों को छुड़ाओ, मेरे सगे संबंधियों को छुड़ाओ, और फिर तुम कुछ कर सको ऐसे हो तो आखिरी में मेरा क्रमांक लगेगा। ये लीडर है, वो नहीं जो तालियां ले रहे हैं, जो गले में हार पहना के घूम रहे हैं, जिनके जन्मदिन की शुभेच्छा बस स्टैंड पर चौक में जिनके पोस्टर, वो लीडर नहीं, ये चित्रग्रीव लीडर है। किसी पर टॉट नहीं मार रहा हूं, ऐसा मत समझिए, मैं केवल आपको स्पष्टता कर रहा हूं। ये लीडर है कि फैसिलिटी मिलेगी मुझे नहीं। हनुमान जी है अहिरावण मेहरावण को मारने के लिए, सीता की खोज करने के लिए, लंका दहन करने के लिए, लेकिन जब रिवॉर्ड मिला हनुमान जी दिख ही नहीं रहे, कहां पर खो गए। और जब सीता जी ने अपने गले की माला दी तो तोड़ तोड़ के मोती देख रहे कि अंदर कहीं राम है, और जो राम नहीं है तो मेरे काम का नहीं है। ये लीडर है, ऐसे लीडर सारे बने, देश को बहुत आवश्यकता है। द कंट्री इज एस्पायरिंग, द कंट्री इज थर्स्टिंग फॉर सच लंग लीडर्स, आज आवश्यकता। बूढ़े से परेशान अपना देश ऐसे तरुण नेतृत्व की खोज में है, वो नेतृत्व देने का काम हम सबको करना है। युगांतर के इस प्रयास की बहुत सराहना भूरी भूरी करने की आवश्यकता है कि इस प्रकार के सेमिनार का आयोजन किया, आप सब लोग आए, मुझे बुलाया, अपने अनुभव के कुछ कण मैं आपसे बांट सका, आप सबको बहुत धन्यवाद, नमस्कार।